अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। आज का मौजू बहुत अहम है सबके लिए, चाहे बच्चे हों, बूढ़े हों, चाहे जवान हों, सबके लिए। जिनको नींद नहीं आती, दिल की धड़कन तेज़ होती है, याददाश्त कम है, बच्चे भी जिनको याद नहीं रहता, आराम से आप इसको हर एक को दे सकते हैं। बहुत ही आसान इंग्रेडिएंट्स हैं जो आपको आराम से मिल जाएंगे। वैसे एप्पल आजकल हर जगह अवेलेबल हैं और वैसे भी डॉक्टर भी कहते हैं एन एप्पल अ डे कीप्स डॉक्टर अवे। मगर आज मैं आपको इसकी चाय बनाना सिखा रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त इसकी टी है, सीखिएगा, बनाइएगा और इस्तेमाल करिएगा। एक पैन लेंगे, उसमें 1.5 कप पानी लेंगे। ये वाला कप मैंने पानी लिया था। एक सेब चाहिए हमें, इसको हम काट लेंगे। सेब हम बस आधा यूज़ करेंगे। इसके बीज हम निकाल लेंगे, बीज हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए। सारे बीज निकाल लेंगे इसके। शुगर पेशेंट भी सेब खा सकते हैं, ये रिलैक्सिंग है। चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। ये हमने इसके बीज अलग कर लिए। अब हम इसको बारीक सा काट लेंगे। सिर्फ हाफ हमें एप्पल चाहिए। ये काट लिया हमने। अब हम इसको पैन में डाल देंगे। 1.5 कप हमने पानी लिया था, उसमें हमने एप्पल डाल दिए। 2 लौंग ऐड करेंगे। लौंग आपके इन्फेक्शन को क्योर करता है बहुत सारे बेनिफिट्स के साथ। अगर आपके गले का कोई भी इन्फेक्शन है उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। उसके बाद 2 लहसुन के जवे लेंगे। लहसुन हमें देसी लेना है, उसको भी बारीक सा काट लेंगे। लहसुन आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की सप्लाई को बढ़ाता है, इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। बारीक सा काट लेंगे इसको। डाल देंगे इसमें। बॉयल आने देंगे इसको, अच्छे से पकाएंगे। हम एक नींबू लेंगे, ये मेरा छोटा था इसलिए मैं सारा ऐड करूँगी इसमें। नींबू विटामिन सी का ख़जाना है, आपकी एसाबी कमज़ोरी को दूर करने में आपकी मदद करता है। बीज हम निकाल लेंगे इसका। मैं यहाँ शुगर ऐड कर रही हूँ, अगर आपके पास शहद है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं और शुगर पेशेंट स्किप कर सकते हैं इसको। एप्पल टी हमारी रेडी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।